जय जगन्नाथ। वेलकम टू एकमरा एकेडमी। पिलाने आज हूँ संडे। आज आम डिस्कस करबा डेली करंट अफेयर नो टॉप 100 सिलेक्टेड करंट अफेयर माने लास्ट वीक रो पूरा करंट अफेयर एई वीडियो रे कंप्लीट वीडियो रे आपण पाइ नेबे। सो इट इज मोस्ट बेनिफिशियल फॉर योर अपकमिंग एग्जाम। सो स्किप करबेनी वीडियो को शेष देखबे प्लस वीडियो रो शेष रे क्विज अछि सेटा भी अटेंड करबे। एंड जो माने भी यार पीडीएफ चाहछन से टेलीग्राम ग्रुप रे जॉइन करंतु। टेलीग्राम ग्रुप रो लिंक डिस्क्रिप्शन भी अछि बा सर्च भी कर परबे। जदि टेलीग्राम देखि एकमरा एकेडमी दिन सर्च करछन सेठु आपण चैनल पाई परबे, पीडीएफ भी पाई परबे। ओके सो स्टार्ट करबे। एवरी सिंगल स्लाइड इज इंपोर्टेंट। सो गोटे भी क्वेश्चन माने एमती आलतू फालतू नो। सो प्रत्येक क्वेश्चन इंपोर्टेंट रहबो। ओके आपण जे कोन एग्जाम जंती कि सीजीएल सीएचएसएल ओडिशा पुलिस जे कोन एग्जाम अछि ता पई हेल्पफुल रहबो। सो स्टार्ट करिया प्रथम क्वेश्चन देखंतु। फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करबो आज मोटिवेशनल कोट जोटा कि आपण को आउट के एनहांस करिवो पढिया पई। देखंतु the only thing that overcomes hard luck is hard work। ओके जो माने भी मो भाग्य खराब कहउछन से मानक पई एई कोट टी रहइबो जे हार्ड लक को ओवरकम करिवो गोटे जिंस दैट इज योर हार्ड वर्क। आपण को लेवल रो हार्ड वर्क करछन्ती सेटा मैटर करे आपण को नेक्स्ट फ्यूचर सिचुएशन पाई। सो डू हार्ड वर्क एज मच एज यू कैन। ओके आपण जति की पारिबे सेति हार्ड वर्क करंतु बिकॉज़ केही भी काम करिके आज जाय मन नाहंती। सो हमको काम करिबा को पड़िबो। ओके हार्डवर्क करने पड़ो। हार्डवर्क किसी भी सब्स्टिट्यूट ना जी भी सर्टकट लाइफ रे किसी जगह पहुंचे से बहुत दिन जाए सही जगह रही पानी। सो डू हार्डवर्क एज मच एज यू कैन। स्टार्ट करिया प्रथम क्वेश्चन देखंतु। फर्स्ट क्वेश्चन राजेंद्र मेघवर हैज बिकम फर्स्ट हिंदू पुलिस ऑफिसर ऑफ व्हिच कंट्री। रिसेंटली राजेंद्र मेघवर बनिचंदी कोन प्रथम हिंदू पुलिस ऑफिसर। फर्स्ट हिंदू पुलिस ऑफिसर क्यों कंट्री रो। इट इज मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहिबो। ओके से होचंदी क्यों कंट्री। इट इज मोस्ट इंपोर्टेंट पाकिस्तान। दैट्स व्हाई ए क्वेश्चन टा आउरी इंपोर्टेंट रहिबो। सो पाकिस्तान रो प्रथम हिंदू पुलिस ऑफिसर बनचंदी किए राजेंद्र मेघवर। ओके वॉइस टा टिके क्लियर नथिबो प्लीज एडजस्ट। ओके सो एमती क्वेश्चन आसी पारे हु हैज बिकम फर्स्ट हिंदू पुलिस ऑफिसर ऑफ पाकिस्तान। राजेंद्र मेघवर। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। बुझिला यहाँ को फोटो अपन देखुचंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा। Ustad Zakir Hussain passed away at the age of 73. He was associated with which field? Recently Zakir Hussain जी देहांत घटिला 73 वर्ष बयस से देहांत कर देहांत घटी। सो से क्यों म्यूजिक फील्ड सहित बा क्यों फील्ड सहित एसोसिएट थिले से थिले। ऑप्शन डी इट इज तबला प्लेयर। ओके से जने फेमस तबला प्लेयर। सो इंडिया जने फेमस तबला प्लेयर को हरैछि। ओके यांकू एमती ए क्वेश्चन जति की इंपोर्टेंट यांकू कोन को अवार्ड मिलछि। अवार्ड मिलछि दैट इज मोर इंपोर्टेंट। ओके सो देखिबा ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। देखंतु सॉरी देखंतु पद्म भूषण जाकिर हुसैन द लेजेंडरी तबला प्लेयर जहाँकर देहांत 73 वर्ष बयस घटी तांकू संगीत नाटक एकेडमी मिलछि 1990 रे। ओके 1990 रे संगीत नाटक एकेडमी मिलछि। संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप एंड रत्न सदस्य 2018 रे। एंड तांकू पद्मश्री देखंतु के मिलछि 1988। ओके 1988 प्लस पद्म भूषण 2002 प्लस पद्म विभूषण 2023। सो यांकू भारत रत्न छाड़ी के सब गुड़ा अवार्ड मिलछि। सो ए क्वेश्चन टा मोस्ट इंपोर्टेंट रहइबो अपकमिंग एग्जाम में। ओके तांकू ग्रामी अवार्ड भी मिलछि इंक्लूडिंग 3 इन 2024 रे भी ग्रामी अवार्ड मिलछि काहाको जाकिर हुसैन जी को। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा। Google has appointed whom as country manager and vice president for India। इंडिया ପାଇଁ गूगल କାହାକୁ ତାର कंट्री मैनेजर ବା वाइस प्रेसिडेंट भाବରେ अपॉइंट କରିଛି। ସେ होचंदी किए ऑप्शन डी प्रीति लोबाना। ओके जांको फोटो अपन देखुचंदी प्रीति लोबाना हैज बीन अपॉइंटेड एज द कंट्री मैनेजर एंड वाइस प्रेसिडेंट फॉर इंडिया। इंडिया रे गूगल को प्रमोट करिया ପାଇଁ तार कंट्री मैनेजर जने रहिबा आवश्यक एंड वाइस प्रेसिडेंट होचंदी किए प्रीति लोबाना जी। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट हु हैज रिसेंटली ऑर्गेनाइज्ड sorry where has recently organized Nupila Numit 2024। रिसेंटली एटा माने एटा गोटे आंदोलन टाइप रो होइतिला जोथि कि सेही राज्यर बहुत जन निज देह त्याग करथिले। ओके शहीद हेथिले बोली भी कहियो पड़िबो। सो सेटा रिसेंटली एटा क्यों प्लेस रे। इट इज ऑप्शन ए मणिपुर। ओके मणिपुर तो न्यूज़ रे आपण समझ जानथिबे। सो मणिपुर रे पूर्वरु हमर नुपिला नुमित हेतिला जोथि कि देखंतु हमर होम मिनिस्टर अमित शाह भी सेठी प्रेजेंट हेकी प्लस हमर मणिपुर रो सीएम समस्त एठी प्रेजेंट थिले सेमानको श्रद्धांजलि जणाइथिले। सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। इट इज मणिपुर। बुझिला नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा देखंतु व्हिच स्टेट अनवेल्ड इंडिया's फर्स्ट योगा पॉलिसी टू बिकम ग्लोबल योगा हब। रिसेंटली केउ राज्य आनिछि योगा पॉलिसी
जो थ्री की इंडिया रो से माने वर्ल्ड वाइड ग्लोबल योगा हब बनियो जोची इट इज आवर स्टेट कोटा भी कहबा इट इज आम कंट्री रो सेति पई माने वर्ल्ड वाइड ये से लेवल रो प्रमोट होची सो ऑप्शन डी इट इज उत्तराखंड बुझिला ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर उत्तराखंड इंडिया रो प्रथम योगा पॉलिसी आछि एंड बनुची ग्लोबल योगा हब ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझिला देखंतु उत्तराखंड को देवभूमि बोली कहा जाय एंड इज बिकम फर्स्ट इंडियन स्टेट टू इंप्लीमेंट योगा पॉलिसी जो थे ग्लोबल योगा डेस्टिनेशन इंडिया बनियो माने वर्ल्ड रे बनियो जोटी उत्तराखंड ओके ऋषिकेश को ऑलरेडी योगा कैपिटल ऑफ वर्ल्ड भी कहा जाय ओके ऋषिकेश जोटा कि उत्तराखंड रो गोटे सिटी ताको योगा कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाय एंड उत्तराखंड बनची माने योगा हब बनची वर्ल्ड वाइड बुझिला योगा पॉलिसी इंप्लीमेंट करथि प्रथम राज्य होची उत्तराखंड बुझिला क्लियर नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच कंट्री हैज डेवलप्ड ए न्यू एंटी मिसाइल सिस्टम जार ना रहिछि डार्क ईगल सो क्यों कंट्री डेवलप करछि एंटी मिसाइल सिस्टम जार ना रहिछि डार्क ईगल इट इज यूएसए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर डिफेंस सिस्टम रे अपग्रेड करिया पई रिसेंटली डार्क ईगल को लॉन्च करछि ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर एटा गोटे एंटी मिसाइल सिस्टम ऑप्शन डी होछि करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट विरासत सारी फेस्टिवल 2024 has been organized in which city केउं सिटी रे विरासत सारी फेस्टिवल रिसेंटली ऑर्गेनाइज करा जायछि इट इज ऑर्गेनाइज्ड एट न्यू दिल्ली ऑप्शन डी बी इज द करेक्ट आंसर रिसेंटली इंडिया कैपिटल न्यू दिल्ली रे विरासत सारी फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करा जायछि जो कि लगभग बहुत हैंडलूम को सेठी प्रमोट करा जायछि ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर इट इज न्यू दिल्ली बुझिला नेक्स्ट who has been appointed as executive director of yes bank रो नुआ executive director किए बनचंदी ऑप्शन ए मनीष जैन ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर मनीष जैन हैज बीन अपॉइंटेड एज एटा अपॉइंटमेंट पॉइंट ऑफ व्यू रो भी इंपोर्टेंट होइबो सो मनीष जैन हैज बीन अपॉइंटेड एज द executive director of yes bank ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा देखंतु what is the name of new route patrolling vehicle RPVS introduced by NHAI रो फुल फॉर्म होची नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया ओके NHAI नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया नुआ गोटे पेट्रोलिंग व्हीकल लॉन्च करछि जार नाम कोन अछि इट इज कोन राजमार्ग साथी ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर NHAI जो लॉन्च करछि न्यू रूट पेट्रोलिंग व्हीकल जार नाम रहछि राजमार्ग साथी ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट देखो तो जो थ्री की एटार मेन मोटिव हैला राजमार्ग साथी रो मेन मोटिव जोटा NHAI लॉन्च करछि मेनली रोड एंड हाईवे जेहेतु NHAI लॉन्च करछि एटा हाईवे रे सेफ्टी हाईवे रे बहुत एक्सीडेंट होछि आपण समझ जानछथि सो हाईवे रो सेफ्टी पई NHAI राजमार्ग साथी लॉन्च करछि बुझिला ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर नेक्स्ट RBI has increased the collateral free agricultural loan limit to which amount recently RBI increase कर देछि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इंक्रीज करछि कोलेटरल फ्री एग्रीकल्चर लोन लिमिट टा केते लक्ष हो इट इज ऑप्शन बी 2 लाख ओके पूर्व 1 लाख थिला एबे 2 लाख को इंक्रीज करछि RBI आई हैव अ क्वेश्चन जे हु इज करंट RBI गवर्नर जेहेतु RBI गवर्नर हमर जे थिले से रिटायर नै चंदी ओके सो नुआ रे जे RBI गवर्नर अछंती ताको ना आपण कमेंट रे लिखि जणबे कमेंट में ओके देखो RBI अनाउंस करछि इंक्रीज कोलेटरल फी जोटा कि 1.6 लाख थिला पूर्व एबे 2 लाख को बढ़ैछि जनवरी 1 रो एटा विथ इफेक्ट फ्रॉम हबो ओके जो थ्री की मेन आरा मोटिव हैला जो मार्जिनल फार्मर अछन छोट छोट चासी अछन सेमान को बेनिफिशियल पाई परिबे सेहि भाई RBI इंक्रीज करछि कोलेटरल फी एग्रीकल्चर लोन फ्रॉम 1.6 लाख टू 2 लाख क्लियर नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा देखंतु मिखाइल केवेलसिविली has been was elected as the new president of which country recently मिखाइल केवेलसिविली बनिछन्ती केउ कंट्री नुआ राष्ट्रपति इट इज जॉर्जिया ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर जॉर्जिया रा नुआ राष्ट्रपति के बनछन्ती से होछन मिखाइल जी ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो द ट्राइलेटरल एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट हैज बीन ऑर्गेनाइज्ड इन व्हिच सी केउ सी रे ओके डेजर्ट नाइट गोटे ट्राइलेटरल एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज करा जायछि इट इज ऑप्शन ए आरबीएनसी क्लियर आरबीएनसी रे रिसेंटली डेजर्ट नाइट बोली गोटे ऑर्गेनाइज करा जायछि गोटे की ट्राइलेटरल एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझिला देखंतु जो थ्री की को कंट्री पार्टिसिपेट करिवे एग्जाम रे आसीबो जे केम कंट्री पार्टिसिपेट करथिले which of the following country are participated in desert night exercise जो थ्री की आपण देखो इंडिया फ्रांस एंड यूएई एंड ऑल ऑफ द अबव नॉन ऑफ द अबव ओके जदी आपण को कंट्री जानना है देन आंसर दे परिबेनी सो इट इज क्यों को कंट्री इंडिया फ्रांस एंड यूएई हैज कमेंस्ड एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज नेम्ड डेजर्ट नाइट ओके जोटे की आरबीएनसी रे
हेतिला ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर इट इज अरेबियन सी जोथि कि इंडिया पार्टिसिपेट करथिला फ्रांस पार्टिसिपेट करथिला एंड यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी पार्टिसिपेट करथिला बुझिला नेक्स्ट क्वेश्चन विजय दिवस इज एनुअली ऑब्जर्व्ड ऑन व्हिच डेट एवरी ईयर प्रति वर्ष विजय दिवस के मनाए जोटा कि कारगिल विजय दिवस भी हमें कहउछंदी सो विजय दिवस जोटा मनाए हमरो इंडिया रो विक्ट्री ओवर पाकिस्तान से दिन को मनाए सो प्रति वर्ष डिसेंबर मास 16 तारिख रे हमरो कोन मनाए विजय दिवस बा कारगिल विजय दिवस क्लियर ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर देखंतु विजय दिवस इज एनुअली ऑब्जर्व्ड ऑन डिसेंबर 16 टू कोमेमोरेट इंडियास विक्ट्री ओवर पाकिस्तान इन इंडो पाक वॉर 1971 ओके 1971 रे जो इंडिया पाकिस्तान वॉर हेतिला सेथिरे जो इंडिया रो विक्ट्री थिला सेटा को कोमेमोरेट करके प्रति वर्ष डिसेंबर मास 16 तारिख रे विजय दिवस बा कारगिल विजय दिवस ऑब्जर्व करा जाए क्लियर नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा देखंतु इंडिया's फर्स्ट डायबिटीज बायो बैंक वाज हैज बीन एस्टैब्लिश्ड इन व्हिच सिटी केउ शहर रे इंडिया रो प्रथम डायबिटीज बायो बैंक को एस्टैब्लिश करा जायछि इट इज एट केउंटी ऑप्शन बी चेन्नई क्लियर सो चेन्नई रे इंडिया रो प्रथम डायबिटीज बायो बैंक को एस्टैब्लिश करा जायछि ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर दिनो को दिन डायबिटीज रो रोगी रो संख्या भी बढ़ी चलछि दैट्स व्हाई डायबिटीज बायो बैंक जोथि कि साइंटिस्ट मान रिसर्च करछन जे डायबिटीज को केमती पूरा तार वैक्सीन वगैरह बाहर करी ताकू जेमती परमानेंट सॉल्यूशन तार बाहरिबो सो सेति भाई इंडिया रो फर्स्ट डायबिटीज बायो बैंक को एस्टैब्लिश करे कोठी चेन्नई रे ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर बुझला नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा व्हिच टीम डिड इंडिया डिफीट इन द फाइनल वुमेन्स जूनियर एशिया कप 2024 क्यों टीम इंडिया को डिफीट करिछि फाइनल रे वुमेन्स जूनियर एशिया कप रे इट इज ऑप्शन डी चाइना क्लियर चाइना इज द करेक्ट आंसर सो चाइना सो चाइना डिफीट करछि कहा को भारत को कोथरे जोटरे कि फाइनल हेतिला वुमेन्स जूनियर एशिया कप 2024 क्लियर देखि नियंतु एटा टिके इंपोर्टेंट रे जेतु केउंठी केउ प्लेस रे हेतिला सेटा एग्जाम रे आसीबार बहुत चांसेस अछि देखंतु इंडिया ओन देखंतु ओके इंडिया माने व्हिच टीम डिड इंडिया डिफीट माने इंडिया केउ कंट्री को हरैतिला सो चाइना को हरै कि इंडिया जीतिछि कोन वुमेन्स जूनियर एशिया कप 2024 सो इंडिया ओन वुमेन्स जूनियर मु भूल कर दिथिली सो सेति में सॉरी सो इंडिया जीतिछि व्हिच टीम डिड इंडिया डिफीट ओके व्हिच टीम इंडिया केउ कंट्री को हरैछि परास्त करछि सो इंडिया ओन वुमेन्स जूनियर एशिया कप 2024 जोटा कि कोठी हेतिला ओमान रे हेतिला एंड इंडिया चाइना को हरैछि 3/2 रे ओके एंड 10th जूनियर वुमेन्स जूनियर एशिया कप मस्कट हेतिला 7 रो 15 डिसेंबर रे क्लियर हैला नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा देखंतु व्हिच स्टेट माने केउ राज्य लॉन्च करछि इंडिया रो फर्स्ट स्टेट वाइड स्किल सेंसस इन जनवरी 2025 जनवरी 2025 रे लॉन्च करछि केउ राज्य इंडिया रो प्रथम स्किल सेंसस माने कोन पिला माने जोथि कि हमरो टेस्ट बेस्ड सेंसस होतुला हमरो सेंसस नॉर्मली जो हमरो हुए लोक मन को गणति पाई सेमती स्किल सेंसस माने केते जण सेही स्टेट रो ऑलरेडी जॉब रे अछन बा बड़ बड़ स्किल रे अटैच अछन से मन को नेकी एटा सेंसस ता होउची सो आंध्र प्रदेश बनछि प्रथम राज्य जे कि स्टेट वाइड करूची स्किल सेंसस ओके सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर इट इज आंध्र प्रदेश ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर बुझला नेक्स्ट क्वेश्चन आंध्र प्रदेश सीएम चंद्रबाबू नायडू जी ही एटा लॉन्च करछन नेक्स्ट टू व्हिच स्टेट वाज द टाइगर जिनत ट्रांसलोकेटेड फॉर जेनेटिक डाइवर्सिटी क्यों राज्य को ओके टू व्हिच स्टेट वाज द टाइगर क्यों राज्य को जिनत टाइगर को ट्रांसलोकेट करा जायछि जेनेटिक डाइवर्सिटी जोगु इट इज ऑप्शन ए ओडिशा हम राज्य ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एटा भी रहइबो तो ओडिशा को रिसेंटली टाइगर जिनत को ट्रांसलोकेट करा जायछि फॉर जेनेटिक डाइवर्सिटी बुझिला ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर एंड या विषय टिके देखि रहबा जेहेतु ओडिशा पे इंपोर्टेंट ए 3-year old टाइगर जार ना रहिछि जनत ट्रांसलोकेटेड फ्रॉम मुंबई रो अंधेरी टाइगर रिजर्व रो ओडिशा रे मिली बार टाइगर रिजर्व को आना जायछि जोथि कि तार माने जिन्नत टाइगर को आना जायछि ओडिशा को महाराष्ट्र रो जोथि कि इंटरस्टेट कोऑपरेशन रहइबो प्लस टाइगर मानक हेल्दी एटमॉस्फेयर को मेंटेन भी रहइबो सेति पई जिन्नत टाइगर को अंधेरी टाइगर रिजर्व जोटा कि महाराष्ट्र रे अछि सेठो ओडिशा रा मिली बार टाइगर रिजर्व को आना जायछि सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर इट इज आवर स्टेट ओडिशा which organization has developed Indian light tank recently क्यों organization develop करछि Indian light tank it is DRDO रो फुल फॉर्म होछि Defense Research Development Organization I have a question who is current chief of DRDO रो current chief कियो छथि कमेंट मी ओके ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझला
सो डीआरडीओ डेवलप करछि इंडियन लाइट टैंक जोरा जारा ना रही जोरावर एंती भी क्वेश्चन आसीबो जे जोरावर को के डेवलप करछि डीआरडीओ इसरो हॉल फेल देन इट इज डीआरडीओ इन कोलैबोरेशन विथ का सहित एलएनटी सहित ओके जो भी जोरावर डिजाइन करा जायछि रैपिड एंड हाईली मोबिलिटी ऑफ माउंटेनियर्स व्हिच अचीव्ड मेजर माइलस्टोन जोटा कि इंडिया रो डिफेंस क्षेत्र में मेजर माइलस्टोन रो काम करिवो जोरावर क्लियर ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर इट इज डीआरडीओ Next, recently cricketer Imad Wasim announced his retirement from international cricket. He was a player from which country? Recently, cricketer Imad Wasim जिए कि international cricket रो retirement नेचोंदी से क्यों कंट्री प्लेयर थिले से थिले क्यों कंट्री इट इज ऑप्शन ए वासिम रो ही जानि पाथबे पाकिस्तान ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर पाकिस्तानी प्लेयर क्रिकेटर इमाद वासिम announced his retirement from international cricket ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट who has become official broadcast partner for hockey india league 2024 ରୁ 2025 ମାନେ 2024-25 ପାଇଁ हॉकी इंडिया ର ब्रॉडकास्ट पार्टनरशिप किए କରିଛି ମାନେ किए बनिଛି ऑफिशियल ब्रॉडकास्टिंग किए କରିବ इट इज दूरदर्शन ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर दूरदर्शन बिकम ऑफिशियल ब्रॉडकास्ट पार्टनर फॉर हॉकी इंडिया लीग 2024 टू 2025 क्लियर ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझला नेक्स्ट फ्रांसिस बोयरो हैज बिकम द न्यू पीएम ऑफ व्हिच कंट्री फ्रांसिस बायरो बनिଛନ୍ତି फ्रांस फ्रांसिस को अंदाजा लगा देबे ओके Francisco Bayer become the new PM of France. Option C is the correct answer. बुझिला option C होची correct answer. Clear? Next. Most important रहबे क्वेश्चन अभी. Which state has topped in India skill report 2025? India skill report 2025 रो आछि. So सेथिरे केउ राज्य टॉप करछि? It is Maharashtra. Option A is the correct answer. So Maharashtra has topped India skill report 2025. माने सेठु अधिक हम इंडिया रो जदी कंपेयर करबा सेठु बहुत जण जॉब रे अछंती एज फॉर अदर स्टेट ओके सो देखि नियंतु जोथरे कि इंडिया स्किल रिपोर्ट आछि सो महाराष्ट्र टॉप करछि 84% रे 84% तापर दिल्ली अछि 78 तापर कर्नाटक तापर आंध्र प्रदेश तापर केरला तापर यूपी ओके जोथरे कि इंडियन ग्रेजुएट बहुत जण जॉब पाई छथि क्लियर नेक्स्ट Asia's first geoscience museum has been inaugurated in which city? Asia's first geoscience museum inaugurated ହେଇଛି କେଉଁ city ରେ? It is ग्वालियर मध्य प्रदेश ओके ग्वालियर कोठी अछि मध्य प्रदेश रे सो ग्वालियर रे रिसेंटली इंडिया रो प्रथम जियोसाइंस म्यूजियम को इनॉग्रेट करा जायछि क्लियर ग्वालियर कोठ मध्य प्रदेश रे नेक्स्ट हु हैज won men's single title of the BWF Super 100 Masters 2024 Badminton Open. Recently, men's single title BWF Super 100 Masters 2024 Badminton Open title के जीतने ये होते हैं ये ऋतिक संजीव सतीश कुमार ओके ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर ऋतिक संजीव कुमार सो ये क्वेश्चन हमें देखिथिले कोन देखिथिले हु हैज ओन मेन सिंगल टाइटल एट BWF सुपर 100 मास्टर्स 2024 बैडमिंटन ओपन सो यार आंसर कोन हबो या आंसर होची ऋतिक संजीव सतीश कुमार से रिसेंटली जीति कोन माने से जीति मेन सिंगल टाइटल जोटा कि BWF सुपर 100 ओडिशा मास्टर्स 2024 बैडमिंटन ओपन सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर इट इज ऋतिक संजीव सतीश कुमार ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझला नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा देखंतु हु वोन द टीम इवेंट ऑफ 13th एडमिरल कप 2024 13 नंबर एडमिरल कप 2024 रो को कंट्री जीतची इट इज रशिया ओके टीम रशिया जीतची कोन एडमिरल कप क्लियर ऑप्शन सी बी इज द करेक्ट आंसर टीम रशिया क्लियर नेक्स्ट क्वेश्चन दिबा व्हिच स्कीम हैज बीन लॉन्च्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू प्रमोट कार्गो मूवमेंट थ्रू इनलैंड वाटरवे माने हमरो जल परिवहन रे माने हमरो कार्गो मूवमेंट पाई ओके सब जिंस जो माने ट्रेन रे हमर जेमति जाउची मालबाही ट्रेन रे सेमति पानी थ्रू रो जो हमरो जीवा पाई को स्कीम ता गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिसेंटली लॉन्च करची इट इज लॉन्च्ड बाय it is the scheme is named as jal bahak scheme okay option C is the correct answer okay jal bahak scheme recently launch ହେଇଛି ministry of port and waterway द्वारा option C is the correct answer जोटा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जोथरे कि कार्गो मूवमेंट को प्रमोट करिया पई एई स्कीम ता लॉन्च करछि जल bahak scheme option C is the correct answer बुझिला नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा देखंतु मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भी कहबी एटा आईएमपी क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट ओके याठू बडा इंपोर्टेंट क्वेश्चन ए वर्ष नथिबो हाउ मेनी इंडियन वुमेन हैव बीन इंक्लूडेड इन 2024 Forbes list of 100 most powerful women 100 टा जो हमरो पावरफुल वुमेन लिस्ट माने Forbes मोस्ट पावरफुल वुमेन लिस्ट आछि सेथिरे 100 टा पावरफुल वुमेन भितरे हमरो इंडिया रो टोटल के जण वुमेन अछंती इंडिया रो वुमेन अछंती देखंतु जांग फोटो पण देखुचंती 3 जण अछंती निर्मला सीतारमण
रोशनी नादर मल्होत्रा प्लस किरण मजुमदार शाह। ओके 21 पोजीशन। ओके 21 नंबर 20 81 ये 82 ओके ये बिजनेसमैन ये भी बिजनेसमैन यांको तो आपण समझ जान से होचन हमरा फाइनेंस मिनिस्टर। सो तीन जन अछन इंडिया रो टॉप 3 इन 2024 फोर्ब्स लिस्ट ऑफ 100 मोस्ट पावरफुल वुमेन। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझिला। सो देखि नियंतु जो कि फोर्ब्स अनवेल्ड करछि 2024 लिस्ट ऑफ वर्ल्ड्स 100 मोस्ट पावरफुल वुमेन जो कि निर्मला सीतारमण अछंती 28 पोजीशन रे सॉरी 21 को दिथिली। सो से 28 नंबर पोजीशन रे अछंती एंड रोशनी नादर मल्होत्रा 81 एंड किरण मजुमदार शाह जे कि 82 पोजीशन रे अछंती। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा देखंतु वर्ल्ड फेमस सूरज कुंड मेला 2025 will be organized in which city? माने सूरज कुंड मेला को सिटी रे ऑर्गेनाइज हुए इट इज एट कोठी। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर फरीदाबाद जोटा कि हरियाणा रे हमर अछि। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर फरीदाबाद हरियाणा। ओके सेठी रिसेंटली हमर सूरज कुंड मेला 2024 रो ऑर्गेनाइज करा जायछि। सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर इट इज एट फरीदाबाद। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझिला। नेक्स्ट व्हिच स्टेट पुलिस हैज ओन इनॉग्रल फिकी ड्रोन अवार्ड 2024 केउ राज्य रो पुलिस को फिकी ड्रोन अवार्ड दिया जायछि? इट इज गिवन टू काहागो? ऑप्शन डी कर्नाटका स्टेट पुलिस। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। रिसेंटली कर्नाटका स्टेट पुलिस ओन इनॉग्रल फिकी ड्रोन अवार्ड 2024। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझिला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखंतु व्हिच स्पेस एजेंसी हैज लॉन्च्ड सक्सेसफुली लॉन्च्ड सेंटिनेल-1C सैटेलाइट? रिसेंटली केउ स्पेस एजेंसी कोन लॉन्च करछि सेंटिनेल-1C सैटेलाइट? इट इज लॉन्च्ड बाय यूरोपियन स्पेस एजेंसी। ओके हमर जेमति इसरो हमर इंडिया रो नासा अपन समझ जानछन इट इज यूएस स्पेस एजेंसी एंड स्पेसएक्स इलोन मस्क रो स्पेस माने कंपनी प्लस यूरोपियन स्पेस एजेंसी। सो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। यूरोपियन स्पेस एजेंसी हैज सक्सेसफुली लॉन्च्ड सेंटिनेल-1 सैटेलाइट रिसेंटली। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझिला। नेक्स्ट व्हिच स्टेट गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड निश्चय निरामय अभियान? ओके को राज्य सरकार लॉन्च करछि कोन निश्चय निरामय अभियान? इट इज लॉन्च्ड बाय कहा द्वारा छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। ओके जोथरे कि मेडिकल फैसिलिटी से राज्यर सब इंडिविजुअल को जोगी दिया जाउछि। ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर। टू हेल्थ केयर बेनिफिट दिस स्कीम इज लॉन्च्ड बाय छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। आई हैव अ क्वेश्चन हु इज द करंट सीएम ऑफ छत्तीसगढ़? कमेंट मी। ओके कमेंट लिखि जणबे जे की एबे छत्तीसगढ़ रो सीएम अछंती। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा व्हिच स्टेट गवर्नमेंट बिकम इंडियाज फर्स्ट टू इनेक्ट स्पोर्ट्स एक्ट 2024? माने केउ राज्य बनिछि प्रथम राज्य जे कि स्पोर्ट्स एक्ट आनिछि जोथरे कि माने स्पोर्ट्स सेही राज्य रो स्पोर्ट्स को डेवलपमेंट करिया पई एंड सेही राज्य रो समस्त स्पोर्ट्स को जानतो बोली रिसेंटली एटा लॉन्च कर जायछि को गवर्नमेंट द्वारा? इट इज पंजाब। ओके ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। पंजाब गवर्नमेंट रिसेंटली लॉन्च करछि इंडिया रो फर्स्ट जे कि स्पोर्ट्स एक्ट को इनेक्ट करछि। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर माने लॉन्च करछि। ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर इट इज पंजाब गवर्नमेंट। नेक्स्ट हु विल बिकम द न्यू गवर्नर ऑफ ओडिशा? मु ऑलरेडी ए क्वेश्चन डिस्कस करछि जे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जे हमर रघुवर दास जी जे थिले से रिसेंटली रेजिग्नेशन देइछन्ती एंड तांको परे रिसेंटली हरिबाबू कंभापति जी को रिसेंटली ओडिसा रो गवर्नर बना जायछि। ओके जो रिसेंटली हमर पांचटा स्टेट रो गवर्नर हिची सेटा भी मु डिस्कस करथली बट आई विल मेक ए कंप्लीट वीडियो रिगार्डिंग आवर गवर्नर ऑफ एवरी स्टेट। ओके सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर इट इज हरिबाबू कंभापति। ऑप्शन ए न्यू गवर्नर ऑफ ओडिशा। नेक्स्ट कैटरीन जोकोफ सोदितर will become the youngest PM of which country? Katrin Jokof Soditor बनचनी youngest PM केउ कंट्री? It is Iceland. Okay, option B is the correct answer. Iceland रो youngest ever PM बनचनी किए Katrin Jokof Soditor. Option B is the correct answer. बुझला? Next. Who has been appointed as the new chairperson of NHRC? Most important question कहले भी अत्युक्ति होबनी। ओके सबुठ इंपोर्टेंट क्वेश्चन एटा रहइबो जे NHRC नेशनल ह्यूमन राइट्स कमिशन रो चेयरपर्सन भाबरे रिसेंटली किए अपॉइंट हेचंदी से होचंदी किए सुप्रीम कोर्ट रो ऑलरेडी जज से रहि साचन से होचंदी बी रामा सुब्रमण्यन। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। बी रामा सुब्रमण्यन हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू चेयरपर्सन ऑफ NHRC। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझिला। सो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज बी रामा सुब्रमण्यन अपॉइंटेड एज द न्यू नेशनल ह्यूमन राइट्स कमिशन चेयरपर्सन बाय प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ऑन 23 डिसेंबर। ओके NHRC गोटे स्टैट्यूटरी बॉडी जोटा कि फॉर्मेशन हेतला 12 अक्टोबर 1993 रे। ओके क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा SpaceX mission is launched by which space organization? SpaceX mission is launched by ISRO. Okay, ISRO. Option A is the correct answer. ISRO launch करछि SpaceX mission. Option A होछि correct answer. बुझिला? Next. Who has been appointed as the new chief financial officer of Oil India Limited? Oil India Limited रो नुआ chief financial officer भाबरे कि recently किए अपॉइंट होछन से होछन कि अभिजीत मजुमदार। Option A is the correct answer. हमर ओडिया रो अभिजीत मजुमदार नुआ से तो सिंगर एंड म्यूजिक डायरेक्टर बट ये होछन जने बहुत बड़ा अफसर। सो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर भाबरे रिसेंटली ऑयल इंडिया लिमिटेड रो के बनचंदी से होचंदी अभिजीत मजुमदार जी। ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट हाउ मेनी ऑफिसर हैव बीन कन्फर्ड विथ 69th अति विशिष्ट रेलवे सेवा मेडल? केते जण टोटल को दिया जायछि 69तम रो अति विशिष्ट रेलवे सेवा मेडल? इट इज 101। ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर
टोटल 101 जन को हमर अति विशिष्ट रेलवे अफसर ठू आरंभ करी सिक्योरिटी गार्ड ए टू जेड जो भी एम्प्लॉय भल काम रेलवे फील्ड रे करछंती सेमान को 69तम जो अवार्ड शो होइतिला सेथिरे अति विशिष्ट रेलवे सेवा मेडल दैछंती किए हमर ऑनरेबल रेलवे मिनिस्टर अश्विन वैष्णव जी ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा who has been appointed as the new chief justice of Himachal Pradesh High Court SP High Court रो chief justice भाबरे किए बनजन से होचन जस्टिस जीएस संधालीवालिया ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर जस्टिस जीएस संधावालिया has been appointed as the new chief justice of Himachal Pradesh High Court next who has received Sri Chandrasekhara Saraswati National Eminence Award recently तांकर लीडरशिप क्वालिटी जोगु सरस्वती नेशनल इमिनेंस अवार्ड मिलची से होचन हमर एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर एस जयशंकर जी ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर एस जयशंकर जी कि हमर करंट एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर होचंती तांको रिसेंटली श्री चंद्रशेखर सरस्वती नेशनल इमिनेंस अवार्ड मिलची ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर जदी यार पीडीएफ चाहछन आप टेलीग्राम ग्रुप में जॉइन करंतु सेटू पीडीएफ पाई जिवे नेक्स्ट इन इंडिया गुड गवर्नेंस डे केब मना जाए एवरी ईयर डिसेंबर 25 तारिख रे हमर गुड गवर्नेंस डे मना होची काहे कि ना बिकॉज़ सेही दिन हमर फॉर्मर पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी गर बर्थ एनिवर्सरी दैट्स व्हाई सेही दिन सुशासन दिवस बट गुड गवर्नेंस डे एवरी ईयर मना जाउची ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझिला एनुअली ऑब्जर्व कर जाउची नेक्स्ट गुड गवर्नेंस वीक 19 ରୁ 25 ओके 19 ରୁ 25 ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर इट इज 19 to 25 क्लियर नेक्स्ट व्हाट परसेंटेज ऑफ India's geographical area is covered by forest and tree cover total India रो केते परसेंटेज माने टोटल जियोग्राफिकल एरिया कवर्ड हिची फॉरेस्ट आउट ट्री कवर द्वारा इट इज 25.17% ओके सबुटो अधिक मध्य प्रदेश रे अछि ओके मध्य प्रदेश ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझला नेक्स्ट व्हाट इज द थीम ऑफ फॉर द टेबलेक्स टू बी शोकेस्ड एट रिपब्लिक डे पैरेड 2025 2025 रिपब्लिक डे आस्ट्रिक ओके सेहितरे हमर थीम टेबलेक्स रो कोन इट इज स्वर्णिम भारत विरासत और विकास होची ए वर्ष थीम ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझिला एंड मु ऑलरेडी कहजी ऑलरेडी जदी आपण जानचंदी कमेंट मी ओके कमेंट करिवे जे हमर जो 2025 रिपब्लिक डे आछि सेहिथिरो चीफ गेस्ट को कंट्री रो आछंती कमेंट लिखि जणेबे पीएम बा प्रेसिडेंट जो जहा को आपण जानचंदी मु ऑलरेडी से दि तीन थर ऑलरेडी ए जिनछटा कहिछि जे केउ कंट्री रो पीएम बा प्रेसिडेंट आछंती एई थर रे हमर चीफ गेस्ट भाबे रिपब्लिक डे रो कमेंट मी ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर नेक्स्ट Recently, Shyam Benegal passed away at the age of 90. He was ARN. Shyam Benegal जहांकर देहांत 90 वर्ष बयस रे करछि से जने बहुत बड़ फिल्म डायरेक्टर थिले ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर से जने फिल्म डायरेक्टर थिले ऑप्शन ए होछि करेक्ट आंसर क्लियर देखंतु रिसेंटली Shyam Benegal जे कि इंडियन फिल्म डायरेक्टर फिल्म मेकर एंड स्क्रीन राइटर तांकर देहांत 90 वर्ष बयस रे करछि से पद्मश्री पाइछन 1974 मोस्ट इंपोर्टेंट पद्म भूषण 1991 दादा साहेब फाल्के 2005 एंड एएनआर नेशनल अवार्ड जोटा कि रिसेंटली चिरंजीवी जी को मिलछि 2013 रे ऑलरेडी श्याम बेनेगल जी को मिलछि ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर ही वाज ए वेटरन फिल्म डायरेक्टर एंड फिल्म मेकर नेक्स्ट हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द सीनियर व्हाइट हाउस पॉलिसी एडवाइजर ऑन एआई बाय प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को द्वारा रिसेंटली सीनियर व्हाइट हाउस रो पॉलिसी एडवाइजर ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रो की अपॉइंट होचंदी से होचंदी श्रीराम कृष्णन ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर रिसेंटली श्रीराम कृष्णन हैज बीन अपॉइंटेड एज द सीनियर व्हाइट हाउस पॉलिसी एडवाइजर ऑन एआई बाय प्रेसिडेंट elect Donald Trump option D is the correct answer next who has been appointed as the chairman of Telangana Film Development Corporation नो नुआ चेयरमैन भाबरे रिसेंटली के अपॉइंट हेचंदी से होचंदी के दिल राजू तेलुगु रो बहुत बड़ फिल्म मेकर से दिल राजू रिसेंटली अपॉइंट हेचंदी कोन चेयरमैन भाबरे तेलंगाना फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन रो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर नेक्स्ट रिसेंटली फॉर्मर पीएम ऑफ इंडिया श्री मनमोहन सिंह पास एट द एज ऑफ 90 हे जाइछि एटा 92 करनेबे ओके 92 करनेबे ओके 92 ही वाज अवार्डेड विथ पद्म विभूषण इन व्हिच ईयर हमरा अनरेबल इंडिया पई बहुत बड़ लॉस होटे ओके मनमोहन सिंह कर देहांत घटिछि माने वर्ष बयस रे से पद्म विभूषण ताको केउ वर्ष मिलिथिला इट इज 1987 1987 मसिया रे ताको पद्म विभूषण मिलछि ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर देखि नबा ठीक है देखंतु रिसेंटली एंड एठी आउट इंपोर्टेंट रहइबो से केउ मसिया हमरा देशर प्रधानमंत्री थिले से थिले 2004 रु 2014 ओके 2014 टू कंटिन्यू अपन समझ जानछन्ती पीएम नरेंद्र मोदी जी अछन्ती एंड रिसेंटली फॉर्मर पीएम ऑफ इंडिया डॉक्टर मनमोहन सिंह पास अवे एट द एज ऑफ 92 ही वाज अवार्डेड विथ पद्म विभूषण इन 1987 ओके से जने बहुत बड़ पॉलिटिशियन थिले इकोनॉमिस्ट थिले ब्यूरोक्रेट थिले एंड पीएम भाबरे सर्व करछन्ती इंडिया रो 2004 रु 2014 बिफोर पीएम मोदी हमरो रहबे पूर्व मनमोहन सिंह जी थिले क्लियर नेक्स्ट दी ओवेंस कबड्डी वर्ल्ड कप 2025 विल बी होस्ट इन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग प्लेस केउ जगह रे
वुमेन्स कबड्डी वर्ल्ड कप 2025 रो होस्ट हबो इट इज एट बिहार ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बिहार रे 2025 रो वुमेन्स कबड्डी वर्ल्ड कप हबो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर जोटा कि राजगीर रे क्लियर एइथरे लगभग 14टा कंट्री पार्टिसिपेट करूछंती इंडिया चाइना जापान साउथ कोरिया नेपाल पाकिस्तान ईरान इंडोनेशिया श्रीलंका थाईलैंड पोलैंड अर्जेंटीना एंड साउथ अफ्रीका क्लियर नेक्स्ट इंडिया फर्स्ट डिजिटल म्यूजियम वाज ओपन इन व्हिच स्टेट इंडिया रो प्रथम डिजिटल म्यूजियम केउ प्लेस रे ओपन हिची इट इज एट महाराष्ट्र ओके महाराष्ट्र जोटा कि पुणे रे ओके 400 कोटी आर कॉस्ट अछि लगभग 12 देखंतो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर 12 ईयर लागि जायछि याको कंप्लीट पाई ओके 400 कोटी रो बजट हिची जो म्यूजियम रो ना अछि अभय प्रभावना ओके এই म्यूजियम रो ना भी एग्जाम राशि पारे इट इज अभय प्रभावना ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर इट इज इनॉग्रेटेड एट महाराष्ट्र नेक्स्ट The 15th edition of Aero India 2025 will be held in which city? 15 नंबर एडिशन रो एरो इंडिया 2025 रो केउ सिटी रे होस्ट हेछि माने हेल्ड हेछि इट इज एट केउठी बेंगलुरु जोटा कि कर्नाटक ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बेंगलुरु कर्नाटक रे रिसेंटली 15 नंबर एडिशन रो एरो इंडिया 2025 हेल्ड हेछि ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट मैक्सिमम मलेरिया रिलेटेड डेथ इन 2023 will be reported from which of the following country माने मलेरिया जोगु मशा काउंडी उधर मलेरिया होय मलेरिया जोगु बहुत डेथ हेछि 2023 रे सो एटा केउ कंट्री अधिक परिमाण रो डेथ हेछि इट इज एट नाइजेरिया ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर इट इज एट नाइजेरिया क्लियर ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर नेक्स्ट व्हिच स्टेट और यूनियन टेरिटरी इन इंडिया हैज रिपोर्टेड जीरो मलेरिया केसेस इन 2023 माने 2023 रे केउठी केउ राज्य बा केंद्र शासित अंचल रे हमरो इंडिया रो जीरो मलेरिया देखा जायछि तीनटा केंद्र शासित अंचल इट इज लक्षद्वीप लद्दाख लक्षद्वीप एंड पुडुचेरी ए तीनटा जारे सो ऑल ऑफ द एबव ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट Indian contingent won how many medal at Asian Youth Junior Weightlifting Championship? India total 33 टा मेडल आंची जोथरे की देखि नबा ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर 17 गोल्ड अछि ओके 16 टा सिल्वर एंड 10 टा ब्रोंज जोटा की एटा हेतिला कोठी दोहा कतार रे क्लियर 19 रु 25 डिसेंबर नेक्स्ट हु विल बी द कैप्टन ऑफ 2025 अंडर 19 T20 वर्ल्ड कप जोटा की 2025 रो हेउ जोची कोठी कुलालमपुर मालेशिया रो कुलालमपुर रे जो होची 2025 रो अंडर 19 वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप सेही रे इंडिया रो कैप्टन की इंडिया रो कैप्टन अछंती अंडर 19 रो से होचन निकी प्रसाद ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर से होचन निकी प्रसाद ऑप्शन डी बी इज द करेक्ट आंसर क्लियर निकी प्रसाद विल बी द कैप्टन ऑफ 2025 वुमेन अंडर 19 वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप कुलालमपुर ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर क्लियर नेक्स्ट इंटरनेशनल डे ऑफ एपिडेमिक प्रिपेयरनेस इज ऑब्जर्व्ड ऑन व्हिच डेट एवरी ईयर प्रति वर्ष इंटरनेशनल ये डेटा माना जाए एपिडेमिक प्रिपेयरनेस प्रति वर्ष केबे माना जाए इट इज ऑब्जर्व्ड एवरी ईयर ऑन डिसेंबर 27 तारिख ओके प्रति वर्ष डिसेंबर मास 27 तारिख रे हमरो कोन माना जाए इट इज इंटरनेशनल डे ऑफ एपिडेमिक प्रिपेयरनेस डे ओके ऑप्शन डी होची करेक्ट आंसर क्लियर एटा केबेटु माना जाए 2020 जो जेबे हमरो कोविड आसला ओके देखंतु एवरी ईयर इंटरनेशनल डे ऑफ एपिडेमिक प्रिपेयरनेस डे इज ऑब्जर्व्ड ऑन 27 डिसेंबर फर्स्ट ईवर जेबे मना आइतला इट इज 27 डिसेंबर 2020 रे क्लियर नेक्स्ट व्हिच स्पेस एजेंसीज पार्कर सोलर प्रोब मेड हिस्ट्री बाय बिकमिंग क्लोजर टू सन माने सन को अधिक क्लोजर हेछि केउ स्पेस एजेंसी रो पार्कर सोलर प्रोब इट इज नासा क्लियर नासा होछि यूएस स्पेस एजेंसी ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर इट इज यूएस स्पेस एजेंसी जाक्सा होछि जापान स्पेस एजेंसी इंडिया रो स्पेस एजेंसी इसरो एंड सीएनएसए होछि चाइना रो स्पेस एजेंसी सो नासा स्पेस एजेंसी रो पार्कर सोलर प्रोब हिस्ट्री क्रिएट करछि बाय बिकमिंग क्लोजर टू सन ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट उत्तराखंड गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड फर्स्ट वाइन टूरिज्म इनिशिएटिव इन व्हिच सिटी केउ सिटी रे उत्तराखंड तारा प्रथम वाइन टूरिज्म इनिशिएटिव आनिछि इट इज एट कोटद्वार ओके जो माने भी फॉरेनर बाहरु आछंती से माने सेठु इजीली वाइन पी परिबे एंड एन्जॉय भी करि परिबे निजर टूर को सेति पई उत्तराखंड रो कोटद्वार रे रिसेंटली फर्स्ट वाइन टूरिज्म इनिशिएटिव लॉन्च कर दैछि ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर क्लियर नेक्स्ट व्हिच एयरपोर्ट हैज बिकम इंडियाज फर्स्ट जीरो वेस्ट एयरपोर्ट केउ एयरपोर्ट बनिछि इंडिया रो प्रथम जीरो वेस्ट एयरपोर्ट इट इज इंदौर एयरपोर्ट कोठी अछि इंदौर एयरपोर्ट अछि मध्य प्रदेश रे ओके मध्य प्रदेश रे इंदौर एयरपोर्ट रो ना होछि देवी अहल्याबाई होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट देवी अहल्याबाई जदि आपण ऑप्शन रे थिबो देवी अहल्याबाई बिजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट बा नेता सुभाष चंद्र इंटरनेशनल एयरपोर्ट केउ एयरपोर्ट इंडिया रो फर्स्ट जीरो वेस्ट एयरपोर्ट देन आपण लिखिबे देवी अहल्याबाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जोटा कि इंदौर एयरपोर्ट भी हमें कहि परिबा जोटा कि मध्य प्रदेश रे अछि ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर क्लियर नेक्स्ट क्वेश्चन देखंतु हु हैज ओन वुमेन सिंगल टाइटल एट वेस्टर्न इंडिया स्लैम स्क्वाश टूर्नामेंट 2024 2024 रो वेस्टर्न इंडिया स्लैम स्क्वाश टूर्नामेंट रे वुमेन सिंगल टाइटल के जीजन से होतनी अनहत सिंह ओके अनहत सिंह काहा को हरिचन से होतनी अक्साना सालुंके को ओके सो अनहत सिंह बनचनी वुमेन सिंगल टाइटल जीतचंदी
वेस्टर्न इंडियन स्लम स्क्वाश टूर्नामेंट रे ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर नेक्स्ट हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू सेक्रेटरी ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट हमर जो इंडिया रो अछि तार नुवा सेक्रेटरी भाबरे की अपॉइंट होचन से होचन की IAS अफसर अरुणीश चावला ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर रिसेंटली IAS अफसर अरुणीश चावला हैज बिकम द न्यू सेक्रेटरी ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर बुझिला नेक्स्ट व्हिच ऑर्गेनाइजेशन हैज डिक्लेयर्ड लास्ट क्वेश्चन व्हिच ऑर्गेनाइजेशन हैज डिक्लेयर्ड 2025 एज द AI ईयर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ईयर भाबरे 2025 को केउ ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करछि इट इज AICTE ओके AICTE ऑल इंडिया काउंसिल ऑफ टेक्निकल एजुकेशन ओके कंप्यूटर जदि आपन सर्टिफिकेट अछि सेथि AICTE अप्रूव लिखा हितु वो टेक्निकल सर्टिफिकेट रे लिखा जाय थाए सो AICTE 2025 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ईयर भाबरे डिक्लेयर करछि ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर ओके सो ये थिला आज टॉप 100 लगभग प्राय 70 क्वेश्चन हम डिस्कस करथिबा एबे क्विज डिस्कस करिबा क्विज टा माने ई क्वेश्चन रही गोटे क्वेश्चन अछि देखंतु हाउ मेनी इंडियन वुमेन हैव बीन इंक्लूडेड इन 2024 फोर्ब्स 100 लिस्ट 100 मोस्ट पावरफुल वुमेन माने हमरा फोर्ब्स रो मोस्ट पावरफुल वुमेन जो आसी सेथिरे 100 टा पावरफुल वुमेन भितरे इंडिया रो केते जण अछंती एंड एठी मु से माने रैंक भी पचारबी आपन जे सेही जो तांग नाम भी आपन कहिबे जे किए अछंती केते जण अछंती किए अछंती एंड से माने रैंक केते अछि सेटा आपन कमेंट लिखि जणाबे ओके सो पीडीएफ पे अपन टेलीग्राम ग्रुप रे जॉइन करंतु एंड थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो जदि भल लागिछि देन लाइक करिवे संगमान सहित शेयर करिवे एंड जो माने प्रथम करी विजिट करछन सब्सक्राइब करिवे एमती सपोर्ट करथन जेंति आगु आहुरी भल भल कंटेंट नै आसीबी जय हिंद जय जगन्नाथ लव यू ऑल